क्या कभी मंकी टेम्पल के बारे में सुना है? यहाँ चारों ओर बस मंकी ही दिखाई देंगे और ये रहते हैं महलों जैसा मंदिर में। दिस इज द गलताजी टेम्पल, जो मंकी टेम्पल के नाम से भी प्रचलित है। यहाँ के रहस्यमय कहानियाँ, सुंदर बनावटी और बंदर यहाँ की खासियत है, जो गलताजी टेम्पल को जयपुर में एक यूनिक अट्रैक्शन बनाता है। What's up guys, it's Krishma and welcome to my channel. Today I am in Jaipur and I am visiting an interesting place today which is called as the Galtaji temple. It's also called as a sun temple and also the monkey temple because the amount of monkeys there are inside this temple. So we're gonna go inside the temple. Ye temple actually dekha jaye to around 10 kilometers from the main city area hai and ghat ke through yahan pe aana padta hai. So I would recommend you book a car to come over here because transportation is the only issue, but if you have your own car or if you're coming from the private car, then you can directly come here. Parking charges is rupees 30 and wahan se you have to go 200 meters walking towards the temple. So let's go. The Galtaji temple is a religious Hindu temple situated at the Aravali hills of Jaipur. It is also regarded as a highly sacred pilgrim site having Lord Ram, Lord Krishna and Lord Hanuman temples. यहाँ 7 natural कुंड है और उनमें से सबसे holiest कुंड है गलता कुंड, which never dries. Apart from its religious importance, Galtaji temple is famous for its in-house monkeys. You will find a lot of cute and funny monkeys running around, playing and chilling, and it is definitely a delight to see. ये मंदिर एक महल या हवेली की तरह बनाया है जो बहुत ही खूबसूरत है। ध्यान से देखेंगे तो दीवारों पे कई सारे पेंटिंग्स एंड आर्टवर्क भी है जो यहाँ की खूबसूरती को और भी उभारता है। Let's take a moment to admire the architecture over here. It's so beautiful, intricate work यहाँ पे किया है। There are paintings on the wall which are so damn beautiful. I just love how they are creative with their art. Architecture, it is so nice. And look. हम चले श्री राम गोपाल जी के दर्शन लेने। ये भगवान श्री राम और श्री कृष्ण के रूप है। बहुत ही अच्छा लगा यहाँ आके और यहाँ एक मीठी सी सुकून थी। अंदर बढ़ के हमने लिया श्री हनुमान जी के दर्शन। यहाँ अखंड ज्योत का भी दर्शन हुआ जो सदियों से जलता आ रहा है, जब से हनुमान जी की यहाँ पूजा होती थी। सो हमें पता चला है द अखंड ज्योत दैट वी जस्ट सॉ, ये प्लेस 2 या 5 साल पहले ही खुला है फॉर पब्लिक। यहाँ पे पूजा जरूर हुआ करते थे बट पब्लिक के लिए उन्होंने रिसेंटली खोला है। हमको उसका दर्शन करने को मिला, सो वी फील रियली नाइस। मैं यहाँ पर गलता तीर्थ में, यहाँ गालव ऋषि का आश्रम है। यहाँ गालव ऋषि हुए थे, उन्होंने 60,000 वर्ष तक तपस्या की थी। उनके तपबल से यहाँ गंगा जी आई हुई। ये जो गंगा यहाँ पे है वो गुप्त गंगा कहलाती है, गालव गंगा भी कहलाती है। ये स्थान 550 साल पुराना है। राम गोपाल जी के मंदिर के सामने है श्री ज्ञान गोपाल जी का मंदिर, जिसके भी हमने दर्शन लिए। द टेम्पल इज कवर्ड इन नेचर एंड ब्यूटी एंड देयर लाइज द होली आइडल ऑफ लॉर्ड कृष्णा। दिस कंपाउंड ऑल्सो हाउसेज अ स्कूल फॉर स्टूडेंट्स, जिसे गुरुकुल भी कहा जाता है। द एंटायर टेम्पल कॉम्प्लेक्स इज बिल्ड इन पिंक सैंडस्टोन एंड हैज ट्रेडिशनल इंडियन आर्किटेक्चर। The backdrop of Aravali hills adds up to the whole beauty of the place and jidhar dekho monkeys ki masti dikhai deti hai. The temple also has many cows and you will also find them interacting and playing with the monkeys.
that behind me is the main Galtaji temple. This temple is unfortunately closed, so we can't go inside. Inside the temple, यहाँ पे बहुत बड़ा सा कुंड है. And then there is stairs to go on the top of the temple. बहुत ही architecturally beautiful temple है, बहुत अच्छे domes वगैरह है. Since it's closed currently, we can't really go inside. And I really wanted to see it, but unfortunately it's closed. But then too, you can see how beautiful this temple is. टेम्पल की एक खास बात है कि यहाँ पे बहुत सारे मंकीज है. एवरी वे यू सी देर आर मंकीज, ऑल साइजेस ऑफ मंकीज, एंड दे आर सो क्यूट, एंड ऑल्सो दे आर इन हार्म टू एनी ह्यूमंस. उनको बस खाना चाहिए रहता है, दैट्स इट. बट मेरे साथ एक इंसिडेंट हुआ व्हेन आई वाज रनिंग फ्रॉम सीइंग अ मंकी बिकॉज इट वाज कमिंग बिहाइंड. दैट इज अ गुड आई वाज स्पीकिंग अबाउट एट द बिगिनिंग. यहाँ पे एक्चुअली पहले ऐसा था कि यू कुड ऑल्सो गो एंड टेक अ डिप इनसाइड. बहुत ही होली वाटर माना जाता है, बट अनफॉर्चुनेटली इट इज़ बीन क्लोज, सो यू कैन रियली गो इनसाइड. बट यू कैन सी दिस व्यू फ्रॉम द टॉप. यहाँ पे एक बिल्डिंग है जहाँ पे हम चढ़े हैं ऑन द टेरेस टू सी द व्यू, एंड यहाँ पे पूरा गलताजी टेम्पल का व्यू दिखता है, विच इज सो स्टनिंग. एंड द मंकी टेम्पल ऑफ जयपुर. बहुत ही अच्छा लगा यहाँ पे टेम्पल में आके. एंड द अट्रैक्शंस वर द मंकीज. कहीं पे भी देखो सब जगह मंकीज ही दिख रहे हैं, एंड दे आर सो मच फन. सी यहाँ पे बहुत सारे हैं, एंड इट इज सच अ नाइस टेम्पल. ये टेम्पल का बहुत ही स्ट्रॉन्ग हिस्ट्री भी है, बींग लाइक 500 ईयर्स ओल्ड टेम्पल, हैविंग अ होली कुंड ऑल्सो. वेरी इंपॉर्टेंट टेम्पल इन द हिस्ट्री ऑफ इंडिया. सो दिस इज वॉट वी विजिटेड टूडे. ऑल्सो देर आर मेनी अदर वीडियोज दैट आई हैव मेड फ्रॉम माई जयपुर विजिट, सो डू चेक आउट दैट वीडियोज. इट विल बी लिंक्ड ऑल इन द डिस्क्रिप्शन बॉक्स डाउन. एंड आई होप यू लाइक दिस वीडियो. इफ यू लाइक इट, मेक श्योर टू गिव इट अ बिग थम्स अप एंड सब्सक्राइब टू माई चैनल. एंड आई सी यू इन माई नेक्स्ट वीडियो. बाय.